मैं और मेरा हाथी, हम जन्म जन्म के साथी। हमारा एलिफेंट, हमारा जो हाथी है, गजा है, विनायका है, वो एक कीस्टोन स्पीसीज है। जब हम उसके हैबिटेट को बचाते हैं तो हम बाकी सारे वाइल्ड लाइफ को बचाते हैं, और जब वाइल्ड लाइफ बचता है तो हमारे जंगल बचते हैं। आज विश्व हाथी दिवस। वन विभाग द्वारा पूरे देश में हाथियों के संरक्षण के लिए अवेयरनेस फैलाया जा रहा है। इस खास अवसर पर ह्यूमन एलिफेंट फ्रेंडशिप से शुरू करके ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट तक का सफ़र को लेके पेश है हमारा खास स्टोरी हाथी मेरा साथी। नमस्ते इंडिया, स्वागत है आप सभी को। आप देख रहे हैं जंगल, पर्यावरण और वन्यजीव के संरक्षण में समर्पित यूट्यूब चैनल फॉरेस्ट फाइटर। एक ज़माना था जब हाथी हमारा साथी हुआ करता था। सालों पहले जब हमारे देश में राजतंत्र का प्रचलन था, तब ये विशालकाय वन्यजीव राजा महाराजाओं का शान बढ़ाया करते थे। यातायात से लेकर युद्ध क्षेत्र तक बहुत सारे छोटे बड़े काम में हाथियों का इस्तेमाल किया जाता था। राजतंत्र के बाद जब गणतंत्र की शुरुआत हुई, तब भी हाथी और मनुष्य के रिश्ते बेमिसाल थे। पालतू जानवर की तरह इस वन्यजीव को लोग शौक़ से अपने घर में रखते थे और इनके साथ बड़े ही प्यार से रहते थे। उन दिनों बहुत सारे बड़े बड़े सर्कस में हाथी मनुष्यों का दोस्ती दिखाया जाता था। इतना ही नहीं, 80-90 के दशक में ह्यूमन एलिफेंट फ्रेंडशिप को लेके बॉलीवुड में बहुत सारे ब्लॉकबस्टर फिल्में भी बनाए गए थे। तेरी वफा का मोल नहीं है, तेरी वफा का मोल नहीं है, जानेगा जग सारा। ये माना तू इंसान नहीं है, फिर भी है सबसे प्यारा। तेरी मेरी ऐसी जोड़ी, तेरी मेरी ऐसी जोड़ी बनी रहे जैसे राम और लक्ष्मण भाई। मैं और मेरा हाथी, हम जन्म जन्म के साथी। जोड़ी हमारी हंसती गाती, निकली है धूम मचाती। मैं और मेरा हाथी, खिदमत तेरी काम दे, शायद वो इनाम दे। कर उस हंसी को सलाम, आंखों से पैगाम दे। पास आजा ओ सुन राजा, पास आजा ओ सुन राजा, ऐसा मौका न जाए निकल। चल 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 मेरे साथी, ओ मेरे हाथी, चल ले चल खटारा खींच के, चल यार धक्का मार, बंद है मोटर कार, चल यार धक्का मार, चल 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 मेरे साथी। समय के साथ हाथी मनुष्य के इस प्यार भरे रिश्ते में अब दरार दिखने लगी है। कई मनुष्य अपने स्वार्थ के लिए हाथी को मार रहे हैं, तो कई हाथी अपने पैरों तले मनुष्य के धन जीवन को कुचल रहे हैं। आपने कभी सोचा है, हाथी मनुष्यों का जिस रिश्ते का लोग मिसाल देते थे, आज वो रिश्ता इतना कड़वा क्यों हो गया है? Elephants have a fantastic memory and have walked the same paths for generations. When humans put obstacles in their path, such as railway lines, water canals, villages, buildings, etc., it leads to conflict with humans. To save both humans and elephants, it is important to give them their space and secure the passages or corridors that elephants use to move from one forest to another. जी हाँ, आपने सही सुना। हाथी अपने भोजन के तलाश में एक जंगल से दूसरे जंगल तक झुंड में चलते रहते हैं। दो बड़े जंगल के बीच जिस कॉरिडोर से हाथी गुजरते थे, वहाँ हम लोग विकास के नाम पे रोड्स, रेलवेज, बिल्डिंग्स, कैनाल्स आदि बना रहे हैं। इसी कारण हाथी अपना सही रास्ता ढूंढने में नाकाम हो रहे हैं और गांव की ओर चले आ रहे हैं।
यहीं से ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट का शुरुआत हो रहा है और इसमें कभी हाथी मर रहे हैं तो कभी इंसान। अगर हम चाहते हैं कि हमारे देश में नदियाँ हो, जंगल हो, साफ हवा हो, पीने को पानी हो, तो हमें हमारे जंगलों की रक्षा करनी पड़ेगी, उनमें रहने वाले वाइल्ड एनिमल्स की रक्षा करनी पड़ेगी। एंड हमारा एलिफेंट, हमारा जो हाथी है, गजा है, विनायका है, वो एक कीस्टोन स्पीसीज़ है। जब हम उसके हैबिटेट को बचाते हैं तो हम बाकी सारे वाइल्ड लाइफ को बचाते हैं, और जब वाइल्ड लाइफ बचता है तो हमारे जंगल बचते हैं। बॉलीवुड की इस खूबसूरत एक्ट्रेस वाइल्ड लाइफ ट्रस्ट ऑफ इंडिया से जुड़ के हाथियों के संरक्षण के लिए बहुत ही अच्छा काम कर रही है। आप भी आगे आइए और एलिफेंट कॉरिडोर, जंगल और पर्यावरण के संरक्षण में अपना योगदान दीजिए, ताकि हमारे देश के नेशनल हेरिटेज एनिमल हाथी जंगल में शान से रह सके और सालों पहले हाथी मनुष्य में जो फ्रेंडशिप था वो फिर से उज्जीवित हो सके। जंगल, पर्यावरण और वन्यजीव से जुड़ी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए इस फॉरेस्ट फाइटर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।